फेसबुक के अंदर दिस वीडियो हैज़ नो साउंड प्रॉब्लम। फेसबुक में वीडियो को साउंड नहीं है। यहाँ पे देखिए, जैसे मैं यहाँ पे इस वीडियो का साउंड सुनने की कोशिश करता हूँ, सो यहाँ पे वीडियो में साउंड नहीं आ रही है। सो क्या प्रॉब्लम है, कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करें, हाउ कैन यू फिक्स, लेट्स स्टार्ट। बिफोर दैट, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। सो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल प्ले स्टोर खोल लेंगे और प्ले स्टोर में जाकर ऐप को अपडेट करेंगे। सो क्लिक ऑन प्ले स्टोर, सर्च फेसबुक एप्लीकेशन, फेसबुक आ जाएगा और अपडेट भी अवेलेबल है। सो सिंपली अपडेट यूर फेसबुक एप्लीकेशन। अगर आपने काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं किया है, सो यू नीड टू जस्ट अपडेट यूर फेसबुक एप्लीकेशन। सो आई हैव क्लिक ऑन अपडेट। अपडेट पर मैं क्लिक करता हूँ। अपडेट के बाद आपको क्या करना है, देखिए अपडेट होने के बाद अब आपको दोबारा से खोल लेंगे एंड यहाँ पे आपको रिफ्रेश करना है फेसबुक को एंड देन आप वापस जो है चेक कर सकते हैं। अगर फिर भी नहीं आ रहा है, सो हो सकता है कि यहाँ पे जो वीडियो है उसको ओरिजिनली वॉइस ना हो। यहाँ पे हम वॉल्यूम को इंक्रीज़ करेंगे, इंक्रीज यूर मोबाइल फोन्स वॉल्यूम। ओके, हमने इंक्रीज़ कर लिया, लेकिन फिर भी नहीं आ रहा है। देन हो सकता है कि ये वीडियो को आवाज़ ही ना हो, देयर विल बी नो साउंड और मे बी साउंड विल बी डिलीटेड, साउंड को डिलीट कर दिया गया है या फिर आवाज़ ओरिजिनली अवेलेबल नहीं है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।